नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनीत बंसल उत्तराखंड के अल्मोड़ा से। दोस्तों, धन और विकास के नाम पर प्रकृति से अनावश्यक छेड़छाड़ हो रही है और इस सब में हम इस नश्वर संसार को बिल्कुल ही भूल जा रहे हैं। हमारे पैदा होने, पलने और मृत्यु तक सब कुछ प्रकृति के अधीन है। इंसान स्वयं को प्रकृति से ज्यादा शक्तिशाली समझने लगा है। इसीलिए बार बार रौद्र रूप दिखाकर, भयानक रूप दिखाकर प्रकृति इंसानों को कुछ समझाना चाहती है कि इंसानों, अभी भी वक्त है, समझ जाओ, प्रकृति के साथ जीना सीखो, प्रकृति के लिए जीना सीखो। इसी पर आधारित है आज की एक छोटी सी रचना। अनायास ही हथेली पर बारिश की एक बूंद पड़ गई। उसे देखा तो लगा मानो समुद्र हथेली पर आ गया। लगा मानो समुद्र हथेली पर आ गया। अनायास ही हथेली पर बारिश की बूंद पड़ गई। उसे देखा तो लगा मानो समुद्र हथेली पर आ गया। अनायास ही हथेली पर बारिश की बूंद पड़ गई। उसे देखा तो लगा मानो समुद्र हथेली पर आ गया। धरती से उठकर बादल बन बरसना लंबी यात्रा है। एक एक बूंद मिलकर ही तो नदी नाले बनते हैं। यही नदी नाले लंबा सफर तय कर समुद्र बनते हैं। विशाल, लहराते, गहराते समुद्र अद्भुत ही तो हैं। मैंने बूंद में देखा तो लहराता समुद्र नजर आया। लगा शील को थाम लिया, थोड़ा ऐठन ले आया। मैं बोला, तुझे अपनी विशालता में बहुत घमंड है। देख, आज मैंने तुझे अपनी हथेली पर थाम लिया है। तभी वो बूंद थोड़ा फैलकर ठहाके लगाने लगती है। बोली, माना कि समुद्र का छोटा सा हिस्सा मात्र हूं, पर मुझे भी बहुत देर तक तुम संभाल नहीं सकते। या तो बहकर छूट जाऊंगी या फिर उड़ जाऊंगी। मुझे छोटा समझकर हथेली पर रख तो लिया है, पर संभालना समुद्र को संभालने जैसा ही दुष्कर है। मैं हथेली से छूट उड़ बादल बन फिर से बरस जाऊंगी, फिर से नदियों में बह समुद्र में मिल ही जाऊंगी। ये भ्रम कभी मत पालना कि समुद्र को थाम सकते हो। वो तो मेरा स्वभाव ही है, अधिकतर शांत बने रहना। परंतु कभी कभी तुमको हैसियत बतलानी ही पड़ती है। थोड़ी सी तुम्हारी घमंडी दुनिया हिलानी ही पड़ती है, क्योंकि बूंद को उठाकर तुम गुमान पाल लेते हो। समुद्र को थामने के दुस्साहस से भ्रांति पाल लेते हो। अचानक मैंने देखा मेरी हथेली लगभग सूख चुकी थी। बस थोड़े से निशान बाकी थे कि कोई बूंद थी यहां। यकायक निगाह आसमान को चली गई और देखा तो एक बादल मुस्कुराता उड़े चले जा रहा था। मानो कह रहा हो, अपनी सीमाओं को पहचानो इंसानों, प्रकृति को उतना ही छेड़ो जितना झेल सको मानो। प्रकृति को उतना ही छेड़ो जितना झेल सको मानो। अनायास ही हथेली पर बारिश की बूंद पड़ गई। बारिश की बूंद पड़ गई। तो दोस्तों, अगर रचना पसंद आई हो तो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाएं और शेयर भी जरूर करें। थैंक यू।